सिरप से मौत के मामले को लेकर एनडीटीवी ने इस मामले में जयपुर के शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुशील सांघी से बातचीत की। उन्होंने ये बताया कि ये दवा खांसी दबाने वाले सिरप है। इसका जो सक्रिय तत्व है वो मस्तिष्क के खांसी केंद्र पर असर डालकर खांसी को रोकता है, लेकिन छोटे बच्चों के लिए ये दवा जानलेवा हो सकती है। अधिक मात्रा में किसी वयस्क व्यक्ति को ये दवा दिया जाए तो गंभीर नुकसान पहुंच सकता है। डॉक्टर सांघी ने कहा कि जब ये दवा 4 या 5 साल के छोटे बच्चों को नहीं दी जाती तो सरकारी अस्पतालों में ये दवा छोटे बच्चों को कैसे दी जा रही है। इस दवा को लेकर सुशांत पारीक ने डॉक्टर सांघी से बातचीत की है। राजस्थान में खांसी की दवा डेक्स्ट्रोमिथार्फिन से बच्चों की मौत और उनके बीमार होने के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। इन सब के बीच सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिरकार इस दवा में ऐसा क्या है जिससे बच्चों की मौत हुई, बच्चे बीमार हुए और यहाँ तक कि एक डॉक्टर भी इस दवा के सेवन के बाद बेहोश हो गए। हमारे साथ इस पर बात करने के लिए चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर सुशील सांघी जी हैं। डॉक्टर साहब, एक सवाल जो सबके जहन में है, खास तौर पर ये पूछा जा रहा है कि इस दवा के सेवन के बाद बच्चों की मौत, बीमार होने के जैसे मामले आ रहे हैं, इसके पीछे वजह क्या है? आखिर इस दवा में ऐसा क्या है? देखिए, डेक्स्ट्रोमिथॉर्फिन जिस दवाई की श्रेणी में आती है उसे हम कॉफ सप्रेसेंट श्रेणी बोलते हैं। यानी ये दवाई ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करके दिमाग के उस एरिया में काम करती है जो खांसी पैदा कर रहा है। खांसी बेसिकली दुश्मन नहीं होती है। नेचर खांसी इसलिए देता है ताकि हमारे जो इरिटेंट्स हैं वो भी बाहर निकल जाए, बलगम बाहर निकल जाए। मगर जब कभी खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो ऐसी दवाई दी जाती है जिससे थोड़ा सा रिलीफ मिल जाए, सिम्टोमेटिक रिलीफ। हालांकि इलाज में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर कुछ समय के लिए खांसी शांत हो सकती है अगर वो दवाई को तरीके से यूज़ किया जाए। अब क्योंकि ये दवाई ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करके ब्रेन में पहुंचती है, वहाँ जाकर के अपना काम करती है, तो अगर बहुत छोटे बच्चों में दे दी जाए तो भी नुकसान कर सकती है। बड़े लोगों में अगर डिफेक्टिव दवाई दे दी जाए या उसकी खुराक दे दी जाए तो भी उनमें नुकसान कर सकती है वो दवाई। क्या ये दवा डॉक्टर साहब जानलेवा है, जिस तरीके से बच्चों की मौत के मामले या गंभीर रूप से बीमार होने की खबरें आ रही हैं? देखिए, अगर दवाई के कारण से अगर लेवल क्रॉस किया है ब्लड ब्रेन और ब्रेन में जाके उसने अपना असर डाला है, उसके ऊपर जाना पड़ेगा। तो डॉक्टर साहब, छोटे बच्चों के लिए आप कह रहे हैं नुकसानदायक है, फिर जो भरतपुर से खबर आई कि डॉक्टर भी इस दवा के सेवन के बाद बेहोश हो गए, ये कैसे हुआ है? सेम थिंग, अगर अधिक मात्रा में दवाई ली गई होगी तो 100% नुकसान करेगी ही करेगी। अगर अधिक मात्रा में ली गई है और दवाई अगर खराब तरीके से बनाई गई है तो वो नुकसान करेगी ही करेगी। तो क्या इस बैच के मैन्युफैक्चरिंग को लेकर भी आपको लगता है कहीं गड़बड़ है? एक संभावना है इसकी। आई थिंक ड्रग डिपार्टमेंट वाले इसकी भी जांच कर रहे हैं, तो थोड़े समय बाद अपने को सब गुत्थियां सुलझाएंगी। मगर उससे पहले एक डेफिनेटली ब्लैंकेट बैन दवाई के यूज़ पे तो लगा ही देना चाहिए, ताकि उस बैच वाली दवाइयों पे, ताकि बच्चों की और आगे बड़े लोगों की दोनों की मौतें कंट्रोल में रहें। ये दवा आप छोटे बच्चों के लिए नहीं लिखते हैं? कितने साल तक के बच्चों के लिए आप ये दवा नहीं एडवाइस करते हैं? 4-5 साल तक के बच्चों को नहीं लिखी जाती, उससे बड़े 6 साल से बड़े बच्चों में अगर ज़रूरत हो तो लिख दी जाती है। और भी कॉफ सप्रेसेंट्स आते हैं, वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। यानी जब सेवन करें तब पेशेंट भी और उनके परिजन भी सावधानी रखें। जी। बातचीत के लिए बहुत शुक्रिया। कैमरामैन सुशील के साथ सुशांत पारीक, एनडीटीवी, जयपुर।